Welcome to all of you. This is the video class of class 11 business studies. Student, up to previous video we have learned up to chapter number 5 of class 11 business studies. Now we are moving the next chapter, that is chapter number 6. What is the name of this chapter? Social responsibility of business and business ethics. So student, we will learn in this video about this chapter. So I will start this chapter. First of all, the deleted portion of this chapter in this year is business ethics. Total portion of this chapter, that is business ethics, will not come in your examination. This topic has been deleted by CBSE this year. So in this chapter, we will read about social responsibility, not about business ethics. Is it clear? So what we will learn in this chapter, concept of social responsibilities, discuss the need for social responsibility, identify the social responsibility towards different interest groups, and last one is the analyze the relationship between business and environmental protection. These topics we will learn in this video, and the topic that will not cover in your syllabus is define the concept of business ethics and its element of business ethics. So now student, I am moving the concept of social responsibility. What is the name of this topic? Social responsibility. And what is the subject? It is business studies. So basically this chapter tell us about the social responsibility of various type of businesses. That means यदि कोई business को profit earn करना है, long term तक survive करना है, तो जो society जिसमें वो business को क्या कर रहा है, operate कर रहा है, तो उस society से related social responsibilities को fulfill करना पड़ेगा. Social responsibility क्या हो सकती है? Fair prices to customer. सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या हो सकती है? अनअडल्टरेट गुड्स. तो बहुत सारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उनको फुलफिल यदि आप करेंगे तभी आप लॉन्ग टर्म में बिजनेस में क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं. लॉन्ग टर्म में आप बिजनेस को कंटिन्यू कर पाएंगे. अदरवाइज बिजनेस कंटिन्यू करना आप लोगों के जो बिजनेस मैन है, जो एंटरप्रेन्योर्स है, उनके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा. So, what is written in a book? A business enterprise is permitted by society to carry on industrial or commercial activities and thereby earn profit. But it is obligatory on part of the business enterprises not to do anything that is undesirable from society point of view. That means आपको society permission दे रही है कि आप goods को manufacture करें या goods को purchase करके sell करें या services provide करें, but society इस चीज की permission नहीं दे रही है कि आप उनको cheat करें. Is it clear? Manufacturing and sale of all adulterate goods, adulterate means mix करे हुए जो pure नहीं होते हैं, making deceptive advertisement, not paying taxes which are due, polluting the environment and exploiting worker are some examples of socially undesirable practices which may increase the profit of enterprises but which have adverse effect on the society at large. That means adverse effect क्या होगा? हो सकता है आप शॉर्ट रन में प्रॉफिट अर्न कर ले, यदि अडल्टरेट गुड्स आप दे रहे हैं तो हो सकता है प्रॉफिट अर्न कर ले. डिसेप्टिव एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो तो हो सकता है कस्टमर आपके प्रोडक्ट को लेने को रेडी हो जाए, लेकिन वो जब कंज्यूम करेगा उस प्रोडक्ट को तब उसे उस प्रोडक्ट से रिलेटेड रियलिटी का पता पड़ जाएगा, और नेक्स्ट टाइम क्या होगा कि वो हो सकता है उस गुड्स को परचेज ना करे. तो हमारे लिए लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट अर्न करना क्या हो जाएगा? डिफिकल्ट हो जाएगा. Is it clear? So basically now I am moving the concept of social responsibility. Social responsibility hai kya? To social responsibility of business refers to its obligation to take those decision and perform those action which are desirable in terms of the objectives and values of our society. That means social responsibility kya hai? एक ऑब्लिगेशन है एक बिजनेस की कि हमें वो सारे एक्शंस परफॉर्म करने हैं जो सोसाइटी क्या कर रही है, डिजायर कर रही है. सपोज कीजिए आपने बिजनेस में एक फैक्ट्री एस्टेब्लिश की है और जिससे बहुत ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, तो आप
सोसाइटी क्या एक्सपेक्ट कर रही है कि आप जो पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स है वो यूज करें. तो बेसिकली यहाँ पे क्या है कि हमें एज ए बिजनेस वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करना है जो सोसाइटी हमसे एक्सपेक्ट करती है. तो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस रेफर्स टू इट्स ऑब्लिगेशन टू टेक दोज डिसीजंस एंड परफॉर्म दोज एक्शंस विच आर डिजायरेबल इन टर्म्स ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स एंड वैल्यूज ऑफ अवर सोसाइटी. इज इट क्लियर? The assumption of social responsibility by business enterprise implies that they respect the aspiration of the society and would try their best to contribute to the achievement of these aspirations along with their profit interest. That means यदि हम business जो establish करते हैं उसका main motto क्या होता है? Profit earning. लेकिन जो social responsibility क्या बोल रही है कि आप जो business का आपका objective है social responsibility, जो बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव है प्रॉफिट अर्निंग, तो वो प्रॉफिट अर्निंग आप सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को कंसीडर करके अर्न करें. ऐसा ना हो कि प्रॉफिट अर्निंग के चक्कर में आप गुड्स जो सोसाइटी से रिलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उनको फुलफिल ना करें. यदि सोसाइटी से रिलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल नहीं करेंगे तो क्या होगा? हो सकता है गवर्नमेंट आपके ऊपर पेनल्टीज इम्पोज कर दे, हो सकता है कस्टमर दूसरे ब्रांड पर शिफ्ट हो जाए, हो सकता है जो सोसाइटी है वो आपके अगेंस्ट हो जाए, प्रोटेस्ट कर दे. तो उससे आपको क्या होगा? आपके बिजनेस को सर्वाइव करना डिफिकल्ट हो जाएगा. सो इन दिस सेंस सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ब्रॉडर देन लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी. इज इट क्लियर? सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? ब्रॉडर है लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी. लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी में तो क्या होती है, आपको पर्टिकुलर गाइडलाइंस गिवन होती है कि ये वर्क आपको करना है, ये नहीं करेंगे तो आपको पेनल्टीज होंगी, ये नहीं करेंगे टाइमली, आप रिटर्न सबमिट नहीं करेंगे तो आपको इतना पेनल्टी पे करना पड़ेगा. तो लेकिन सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में क्या है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें आपके ऊपर कोई कंपल्सन नहीं है कि आपको वर्क करना है. लेकिन यदि आपको सोसाइटी में सर्वाइव करना है, आपके बिजनेस को आपको रन करना है, तो आपको उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करना पड़ेगा. तो क्या है लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी? तो क्या है कंप्लायंसेस विद द लॉ. और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? Involve an element of voluntary action on the part of the business people for the benefit of the society. Is it clear? Next topic is need for social responsibility. तो हम ये टॉपिक नहीं रीड कर रहे हैं क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड सारी चीजें आपके नेक्स्ट टॉपिक के अंदर कवर हो जाएगी. So I am moving to the next topic of this chapter, that is argument for social responsibility. यहाँ पे इस चैप्टर में अब हम आर्ग्यूमेंट फॉर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में स्टडी करेंगे, आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट फॉर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टडी करेंगे. तो बेसिकली ये इस टॉपिक के अंदर हम देखेंगे कि हमें जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो फुलफिल क्यों करनी चाहिए, क्या रीजन है कि हमें जो प्रॉफिट अर्न करना है बिजनेस में वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करते हुए हमें अचीव करना है. सपोज कीजिए हम सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल नहीं कर रहे हैं और यदि हमें 1 लाख का प्रॉफिट हो रहा है, तो वो हो सकता है प्रॉफिट हमें लॉन्ग रन में हम उतना प्रॉफिट अर्न नहीं कर पाए. लेकिन यदि हम सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करते हुए हम 80,000 का प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, तो उससे क्या होगा? धीरे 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 हमारे बिजनेस की गुडविल इंक्रीज होगी और धीरे धीरे हम बिजनेस में मोर प्रॉफिट अर्न करेंगे. तो अभी जो पॉइंट 6.3.1 है, तो ये बेसिकली आर्ग्यूमेंट फॉर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है. दैट मीन्स बिजनेसेस को सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों फुलफिल करनी चाहिए, ये पॉइंट उसके सपोर्ट में है. तो फर्स्ट है जस्टिफिकेशन फॉर एग्जिस्टेंस एंड ग्रोथ. दैट मीन्स यदि आपको बिजनेस में सर्वाइव करना है, एग्जिस्ट करना है, तो आपको सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करना पड़ेगा. सपोज कीजिए अपने वर्कर्स है उनकी सैलरी नहीं प्रोवाइड की है, और उससे रिलेटेड बोनस जो ईयरली बोनस है वो नहीं दिया है, तो क्या होगा उसका इम्पैक्ट? हो सकता है वर्कर स्ट्राइक कर दे, हो सकता है आपका प्रोडक्शन रुक जाए. तो जो आप आप शॉर्ट टर्म में उनकी सैलरी रोक सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप ऐसा नहीं कर पाएंगे. यदि आप ऐसा करते हैं तो क्या होंगे? बिजनेसेस प्रोडक्शन रुक जाएंगे और आपको अल्टीमेटली बिजनेस में लॉसेस होने लगेंगे, स्टार्ट हो जाएंगे. तो यहाँ पे बोला गया बिजनेस एग्जिस्ट फॉर प्रोवाइडिंग गुड्स एंड सर्विसेज टू सेटिस्फाई ह्यूमन नीड्स.
तो प्रॉफिट मोटिव इज एन इम्पोर्टेंट जस्टिफिकेशन फॉर अंडरटेकिंग बिजनेस एक्टिविटी. इट शुड बी लुक्ड अपॉन एज एन आउटकम ऑफ सर्विस टू द पीपल. In fact, the prosperity and growth of is possible only through continuous services to society. Thus, assumption of social responsibility by business provide justification for its existence and growth. Is it clear? तो ये first point हमने यहाँ पे देखा है. Basically ये किसके बारे में है कि जस्टिफिकेशन फॉर एग्जिस्टेंस एंड ग्रोथ. यदि आपको बिजनेस में एग्जिस्टेंस और ग्रोथ चाहिए तो आपको इन को पर्टिकुलर फुलफिल करना पड़ेगा. नेक्स्ट है लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट ऑफ द फर्म. दैट मींस यदि आप लॉन्ग टर्म लॉन्ग टाइम तक आपको बिजनेस में सर्वाइव करना है तो आपको सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को क्या करना पड़ेगा, टाइमली फुलफिल करना पड़ेगा. A firm and its image stand to gain maximum profit in the long run. It has its highest goal as services to the society. ठीक है? That means जो business का main aim होता है वो क्या होता है? Maximum profit in the long run. Long run में हमें क्या करना है? Maximum profit achieve करना है. When increasing number of workers in society. नंबर ऑफ वर्कर्स ऑफ सोसाइटी, दैट मीन्स जैसे जैसे आपका बिजनेस क्या करेगा, ग्रो करेगा, तो उससे रिलेटेड जो बिजनेस से रिलेटेड पर्सन है जस्ट लाइक वर्कर्स, कंज्यूमर्स, शेयर होल्डर्स, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स फील दैट बिजनेस एंटरप्राइज इज नॉट सर्विंग इट इज द बेस्ट इंटरेस्ट, दे विल टेंड टू विड्रॉ देयर कोऑपरेशन. यदि जैसे जैसे आपका बिजनेस क्या हो रहा है, ग्रो कर रहा है, तो ज्यादा से ज्यादा मेंबर्स आपसे जुड़ते चले जाएंगे. वो आपके शेयर होल्डर्स हो सकते हैं, वो आपके कस्टमर हो सकते हैं, कोई भी पर्सन हो सकता है जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आपके बिजनेस से रिलेटेड है. यदि उन्हें लगता है कि आप बिजनेस सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल नहीं कर रहे हैं तो वो क्या कर लेंगे, शेयर होल्डर्स आपके बिजनेस से जो इन्वेस्टमेंट आउट कर लेंगे. उसके अलावा हम बात करें कंज्यूमर, तो वो हो सकता है आपके गुड्स को परचेज ना करे. तो इस तरीके से हमारे बिजनेसेस को लॉसेस स्टार्ट हो जाएंगे. तो आपको लॉन्ग टर्म में चाहिए कि आप बिजनेस अच्छा अर्न करें, तो आपको जो प्रेजेंट में सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को, जो बिजनेस से रिलेटेड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उनको फुलफिल करना जरूरी है. Therefore, it is in its own interest if a firm fulfill its social responsibility, then public image of any firm would also be improved when it supports social goal. Is it clear? नेक्स्ट वन इज अवॉइडेंस ऑफ गवर्नमेंट रेगुलेशन. सपोज कीजिए गवर्नमेंट ने अनाउंस कर रखा है कि इससे ज्यादा नॉइज पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए इन फैक्ट्रीज की तरफ से, या इससे ज्यादा पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए, वेस्टेज नहीं आउट होना चाहिए, और आप ऐसा कर रहे हैं, तो क्या होगा, गवर्नमेंट पेनल्टीज इम्पोज कर देगी आपके बिजनेस पे. और जब गवर्नमेंट एक बार इंटरफेरेंसेस करना स्टार्ट कर देती है बिजनेस में, तो क्या करती है, कंटिन्यूसली इंटरफेरेंसेस करती है, कंटिन्यूसली आपके बिजनेस को चेक करना. तो उस केस में क्या होगा, आप जितना फ्रीली पहले वर्क कर सकते हो उतना फ्रीली आप वर्क नहीं कर पाएंगे. तो गवर्नमेंट रेगुलेशन से भी आपको यदि बचना है तो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को क्या करना पड़ेगा, फुलफिल करना पड़ेगा. फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ ए बिजनेस, गवर्नमेंट रेगुलेशन आर अनडिजायरेबल बिकॉज दे लिमिट द फ्रीडम. Therefore, it is believed that the businessman can avoid the problem of government regulation by voluntarily assuming social responsibility, which helps to reduce the need for new laws. Is it clear? Next is maintenance of society. That means, यदि आप धीरे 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 आप business क्या करेगा, society की जो responsibilities को fulfill करेगा, तो उससे क्या होगा, society आपके बिजनेस को क्या करेगी, एक्सेप्ट कर लेगी, और वो आपके बिजनेस को सपोर्ट करेगी. और धीरे धीरे यदि आपने सोसाइटी को फुल की रिस्पॉन्सिबिलिटीज को, जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उनको फुलफिल नहीं किया है, तो हो सकता है सोसाइटी आपके अगेंस्ट हो जाए, आपके बिजनेस के अगेंस्ट हो जाए. तो द आर्ग्यूमेंट हियर इज दैट लॉ कैन नॉट पास फॉर ऑल पॉसिबल सर्कमस्टेंसेस. People who feel that they are not getting their due from the business may resort anti-social activities. That means जो उन लोगों को business से जो benefit मिलने चाहिए और वो नहीं मिल पा रहे, तो वो क्या करेंगे, आपके business के oppose हो जाएंगे और anti-social activities करना start कर देंगे. Not necessarily governed by the law. This may harm the interest of the business itself. Therefore, it is desirable that business enterprise should assume social responsibility. Next one is availability
ऑफ रिसोर्सेज विद बिजनेस. तो इसका क्या है, दिस आर्ग्यूमेंट होल्ड दैट द बिजनेस इंस्टीट्यूशन हैव वैल्यूएबल फाइनेंशियल एंड ह्यूमन रिसोर्सेज विच कैन बी इफेक्टिवली यूज फॉर सॉल्विंग प्रॉब्लम. दैट मीन्स बिजनेस एंटरप्राइजेस के पास में क्या होते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज होते हैं और फाइनेंशियल रिसोर्सेज होते हैं. आप सबको पता है कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज वो कंपनी खुद अरेंज करते हैं और ह्यूमन रिसोर्सेज को क्या करते हैं, हायर करते हैं. तो यहाँ पे बोला गया है, बिजनेस हैज ए पूल ऑफ मैनेजरियल टैलेंट कैपिटल रिसोर्सेज सपोर्टेड बाय इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन ऑर्गेनाइजिंग बिजनेस एक्टिविटीज. इट कैन हेल्प सोसाइटी टू टेकल इट्स प्रॉब्लम बेटर गिवन द ह्यूज फाइनेंशियल एंड ह्यूमन रिसोर्सेज एट इट्स डिस्पोजल. Is it clear? Next one is converting problems into opportunities. Converting problems into opportunity, that means business का जो main objective होता है वो होता ही है कि जो business जो person है general public जो problems को face कर रही है उनको क्या कर सके, opportunity में convert कर सके. कभी कभी ये होता है कि उन problems को solution करते करते हमें एक new business के लिए idea मिल जाते हैं. Suppose कीजिए लोगों को एक जगह से दूसरे जगह travel करने में problem है, taxis करने में problem है, किसी ने ओला कैब उबर कैब स्टार्ट की, तो अब एक बहुत बड़ा बिजनेस नेटवर्क क्या हो गया, स्टार्ट हो गया है. तो कन्वर्टिंग प्रॉब्लम्स इनटू अपॉर्चुनिटीज, तो यहाँ पे बोला गया कन्वर्टिंग रिस्की सिचुएशन इनटू प्रॉफिटेबल डील्स कैन नॉट ओनली सॉल्व द सोशल प्रॉब्लम बट इट कैन आल्सो मेक देम इफेक्टिवली यूजफुल बाय एक्सेप्टिंग द चैलेंजेस. क्लियर? तो उन चैलेंजेस को एक्सेप्ट करके हम क्या कर सकते हैं, बिजनेस रन कर सकते हैं, प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं. नेक्स्ट है बेटर इन्वायरमेंट ऑफ डूइंग थिंग्स. दैट मीन्स यदि हम सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल कर रहे हैं तो जो डाइवर्स सोसाइटी है, डिफरेंट लोगों के एजम्पशंस है, वो भी हमें क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे. और यदि हम नहीं कर रहे हैं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल, तो उस केस में क्या होगा, हम जो बोलते हैं हमारे बिजनेस के लिए एक बेटर इन्वायरमेंट नहीं मिलेगा और उससे क्या होगा, हमारे बिजनेस को सर्वाइव करना डिफिकल्ट हो जाएगा. If business is to operate in the society which is full of diverse and complicated problems, it may have little chance of success. Therefore, it is argued that the business system should do something to meet needs before it is confronted with this situation when its own survival is endangered due to the innumerable social illness. Last है, holding business responsible for social problems. That means क्या बोला गया, it is argued that some of the social problems have either been created or perpetuated by the business enterprises themselves. That means कुछ जो social problem है वो business enterprises के खुद के द्वारा create की भी होती है. It may be related environment pollution, it may be related unsafe workplace, it may be related to the corruption in public practices, public institution or discriminatory practices in employment are some of these problems. तो यहाँ पे क्या है, हमें इन सब problems जो हमारी problems हैं इस type की जो business के अंदर create हो जाती है, तो उन सबको fulfill करना, उन सब को मतलब अवॉइड करने के लिए हमारी बिजनेस की क्या है, मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उन सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करें. देयरफॉर इट इज अ मोरल ऑब्लिगेशन ऑफ बिजनेस टू गेट इन्वॉल्व इन द सॉल्विंग दीज प्रॉब्लम्स इंस्टेड ऑफ मेनली एक्सेप्टिंग दैट अदर सोशल एजेंसीज विल डील विद दैम ऑन देयर ओन. इज इट क्लियर? तो ये बेसिकली क्या है, अभी तक हमने जो रीड किया वो आर्ग्यूमेंट फॉर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी थे. दैट मीन्स हमें सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे बिजनेस को क्यों फुलफिल करनी चाहिए, क्या रीजंस हैं. तो इसके अंदर हमने सबसे फर्स्ट पॉइंट स्टडी किया था, जस्टिफिकेशन फॉर एग्जिस्टेंस एंड ग्रोथ. सेकेंड वन इज लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट ऑफ द फर्म. थर्ड वन इज अवॉइडेंस ऑफ गवर्नमेंट रेगुलेशन. फोर्थ वन इज मेंटेनेंस ऑफ सोसाइटी. फिफ्थ वन इज अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज विद बिजनेस. सिक्स वन इज कन्वर्टिंग प्रॉब्लम्स इनटू अपॉर्चुनिटीज. नेक्स्ट वन इज बेटर एनवायरनमेंट फॉर डूइंग बिजनेस.
8th है holding business responsible for social problems. These are the argument that support social responsibilities. Now we are moving the next topic, that is argument against social responsibilities. That means कुछ persons, कुछ businesses बोलते हैं कि हाँ हमें profit earn social responsibilities को fulfill करके ही हमें profit earn करना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों हैं जो social responsibility के अगेंस्ट है कि हमें सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं फुलफिल करनी चाहिए. तो रीजन क्या क्या बोला गया है इसके लिए, तो मेजर आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर, फर्स्ट वन इज वॉयलेशन ऑफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन ऑब्जेक्टिव. सपोज कीजिए आप बिजनेस में मशीन जो प्रोडक्शन के लिए एस्टेब्लिश करते हैं, जो पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स के बिना है वो 80,000 में मिल रही है आपको, और वही मशीन जो आप पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स के साथ ले रहे हैं तो वो मशीन आपको 2 लाख रुपीस में मिल रही है. तो उससे क्या होगा, प्रोडक्शन तो दोनों से सिमिलर होगा, लेकिन जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करने के लिए जो हमारे एक्स्ट्रा हमने 1,20,000 रुपीस पे किए हैं, तो हम उतना प्रॉफिट अचीव कर सकते थे बिजनेस में, अब हम वो प्रॉफिट नहीं अर्न कर पा रहे हैं. तो फर्स्ट जो रीज़न है, सबसे फॉरमोस्ट रीज़न है आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज वॉयलेशन ऑफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन ऑब्जेक्टिव. अकॉर्डिंग टू दिस आर्ग्यूमेंट बिजनेस एग्जिस्ट ओनली फॉर profit maximization. Therefore, any talk of social responsibilities against this objective, in fact, business can best fulfill its social responsibility if it maximizes profits through increased efficiency and reduced cost. Is it clear? Next, a burden on consumer. That means, suppose कीजिए government कोई भी taxes charge कर रही है, या आप कोई भी business में जो equipments हैं आप extra use कर रहे हैं, तो उसका ultimate burden क्या पड़ेगा, consumer पे पड़ेगा. क्यों? क्योंकि जो भी businessman है वो अपने pocket से तो कुछ नहीं देने वाला, वो क्या करेगा, जो product जिनको जो customer को serve कर रहा है तो उनकी prices क्या कर देगा, high कर देगा. तो ultimately उन सबका बर्डन किस पे पड़ेगा, कंज्यूमर पे पड़ेगा. कंज्यूमर को हो सकता है पहले 5 रुपीज देने पड़ रहे हो, लेकिन यदि बिजनेस सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल कर रहा है तो उसी सेम प्रोडक्ट के लिए उन्हें 10 रुपीज देने पड़ रहे हैं. तो अल्टीमेट बर्डन किस पे शिफ्ट हो रहा है, कंज्यूमर्स पे शिफ्ट हो रहा है. तो इट इज आर्ग्यूड दैट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज लाइक पॉल्यूशन कंट्रोल एंड इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन आर वेरी कॉस्टली एंड ऑफन रिक्वायर ह्यूज फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट. In such circumstances, businessmen are likely to simply shift this burden of social responsibility by charging higher prices from the consumers instead of bearing it themselves. Therefore, it is unfair to tax the consumers in the name of social responsibility. Is it clear? Third one is lack of social skills. That means, यदि suppose कीजिए हमारे business में हम चाहते हैं कि हम social responsibilities को fulfill करें, लेकिन businessman है उसको जो main objective है profit earning करना, business को operate करना, हो सकता है उसके पास में social skills, जो social responsibilities को fulfill करने वाली skills ना हो. Is it clear? तो कभी कभी उन lack of social skills के कारण भी हम उन social responsibilities को fulfill नहीं कर पाते हैं. All social problems cannot be solved by the way of business problems are solved. In fact, businessmen do not have the necessary understanding and training to solve social problems. Therefore, according to this argument, social problems should be solved by other specialized agencies. Is it clear? Next is lack of broad public support. Suppose कीजिए कोई business है, वो चाहता है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज फुलफिल करे, लेकिन हो सकता है सोसाइटी चाहे कि हमें हायर प्राइजेस नहीं पे करनी है प्रोडक्ट की. तो उस केस में क्या होता है, कभी कभी जो ब्रॉड पब्लिक सपोर्ट नहीं मिल पाता है तो उसके कारण भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज फुलफिल नहीं कर पाते हैं बिजनेसेस. तो यहाँ पे बोला गया है, Here the argument is that the public general does not like business involvement and therefore
sorry, here the argument in that the public in general does not like business involvement or interferences in social programs. Therefore, business cannot operate successfully because lack of public confidence and cooperation in solving social problems. Is it clear? So these are four argument against social responsibility. First is opposed of profit maximization concept. Second one is burden on consumer. Third one is lack of social skill. Fourth one is lack of broad public support. These are the argument against social responsibilities. That means जो कुछ बिजनेसेस है जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज के अगेंस्ट है उसका रीजन उन्होंने ये दिए हैं. इज इट क्लियर? अब जो हम नेक्स्ट टॉपिक है इस चैप्टर का वो रीड कर रहे हैं, दैट इज रियलिटी ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज. दैट मीन्स कुछ लोग सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आर्ग्यूमेंट के सपोर्ट में है, कुछ लोग अगेंस्ट में, लेकिन रियलिटी क्या है? रियलिटी ये है कि बिजनेसेस हाउसेस को धीरे धीरे ये लोग समझने लग गए हैं सब लोग कि हमें यदि बिजनेस को रन करना है तो हमें सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करके ही हम बिजनेस को कंटिन्यू रन कर सकते हैं. यदि हम बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटीज को नहीं फुलफिल करेंगे तो हम हमारे बिजनेस में सक्सेस जो अचीव करनी चाहिए वो अचीव नहीं कर पाएंगे. तो व्हाट आर द रियलिटी ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी? यहाँ पे बोला गया है, इट कैन नॉट बी डिनाइड दैट द प्राइवेट बिजनेस डज पार्टली रियलाइज एंड रिकॉग्नाइज द हार्ड रियलिटी दैट ए प्राइवेटली ओन फर्म हैज टू मीट द चैलेंज ऑफ ए डेमोक्रेटिक सोसाइटी वेयर ऑल पीपल हैव सर्टेन ह्यूमन राइट्स एंड देयरफॉर कैन डिमांड रिस्पॉन्सिबल कंडक्ट फ्रॉम बिजनेस. Unless the business set its house in order, change its outlook, and is prepared to play its legitimate role as an organ of society, it has little chance of success. यदि society के लिए नहीं कर रहा है सब चीजें तो उस business के chances success के क्या हो जाते हैं? बहुत कम. It will be useful here to go into some of the reasons and factors which have forced and persuaded businessmen to consider their responsibilities and the conditions which are favorable to the development of business concern and social responsibility. Is it clear? These are the various reasons. कि क्या कर रहे हैं बिजनेस जो पर्सन है वो बिजनेस एंटरप्राइजेस है वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल कर रहे हैं. तो यहाँ पे बोला है रियलिटी ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में आप कुछ पॉइंट्स यहाँ पे एक्सप्लेन किए हैं. वो पॉइंट्स बता रहे हैं कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज फुलफिल करना बिजनेस के लिए क्यों कंपल्सरी है. पहले हमने क्या पढ़ा कि क्यों लोग फेवर करते हैं, कुछ लोग अगेंस्ट है, लेकिन अब क्या है कि एक यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज फुलफिल करना बिजनेसेस के लिए एक तरीके से कंपल्सरी है. रीजन ये है, फर्स्ट वन इज थ्रेट ऑफ पब्लिक रेगुलेशन. दैट मीन्स हमें आप सबको पता है हमारी कंट्री क्या है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, और यदि हमने प्रॉपर तरीके से जो पब्लिक रूल्स उनको फुलफिल नहीं किया है तो उस केस में क्या होगा, उस केस में हमारे बिजनेस में हमें लॉसेस स्टार्ट होने लग जाएंगे. तो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट्स ऑफ टुडे आर एक्सपेक्टेड टू एक्ट एज वेलफेयर स्टेट्स वेयर बाय दे हैव टू टेक केयर ऑफ ऑल सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी. तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सारे जो मेंबर्स है सेक्शन ऑफ द सोसाइटी है उनका वेलफेयर को क्या करे, कंसिडर करे. थस वेयर बिजनेस इंस्टीट्यूशन ऑपरेट इन सोशली रिस्पॉन्सिबल मैनर एक्शन इज टेकन टू रेगुलेट देम फॉर सेफ गार्डिंग पीपल्स इंटरेस्ट. तो उस केस में क्या होता है, बिजनेसेस क्या लेते हैं, जो डिसीजन लेते हैं वो पीपल इंटरेस्ट को फेवर रखते हुए डिसीजन लेते हैं, और यदि पीपल्स के अगेंस्ट डिसीजन लेते हैं, पीपल्स के इंटरेस्ट को सेव कंसिडर करके नहीं डिसीजन लेते हैं, तो हो सकता है गवर्नमेंट उन पे पेनल्टीज इम्पोज कर दे, गवर्नमेंट हो सकता है उन बिजनेसेस को बंद कर दे. तो बेसिकली ये थ्रेट हमेशा रहती है यदि आपने सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज फुलफिल नहीं करी है. तो फर्स्ट क्या है, थ्रेट ऑफ पब्लिक रेगुलेशन. दिस थ्रेट ऑफ पब्लिक
Regulation is one important reason due to which business enterprises feel concerned with the social responsibility. Next one है pressure of labor movement. That means आप सबको पता है आजकल सबके अपने अपने labor groups बने हुए होते हैं, just like auto union, labor union. यदि किसी भी labor के साथ में किसी भी businesses में suppose कीजिए favor नहीं होता है या उसके साथ में ill treatment होता है, तो उस case में सब जो person है labor सब एक जगह हो जाते हैं और वो क्या करते हैं उस business के against हो जाते हैं. तो उन सब सिचुएशन से बचने के लिए भी एक बिजनेस के रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को टाइमली फुलफिल करे. तो यहाँ पे क्या बोला गया, ओवर द लास्ट सेंचुरी और सो लेबर हैज बिकम फार मोर एजुकेटेड एंड ऑर्गेनाइज्ड. अकॉर्डिंगली लेबर मूवमेंट फॉर एक्सट्रैक्टिंग गेन्स फॉर द वर्किंग क्लास थ्रू आउट द वर्ल्ड हैज बिकम वेरी पावरफुल. दिस हैज फोर्स्ड बिजनेस एंटरप्राइजेस टू पे ड्यू रिगार्ड to the welfare of workers instead of following a policy hire and fire. Hire and fire policy क्या होती है, आपको requirement है तब तक रखो और नहीं requirement है तो हटा दो. तो अब ऐसा नहीं चलता है क्योंकि labor movements भी क्या हो चुके हैं, बहुत strong हो सके. आप किसी भी employee के साथ में या किसी भी labor के साथ unfair treatment करते हैं तो जो labor union है वो आपके against हो जाते हैं, strikes कर देते हैं, lockout कर देते हैं businesses में, और उसका ultimately effect क्या होता है, आपका business production रुक जाता है, sale जो expected sale है वो नहीं हो पाती है, जो आपकी reputation है वो डाउन हो जाती है. इज इट क्लियर? नेक्स्ट है इम्पैक्ट ऑफ कंज्यूमर कॉन्शियसनेस. हम आप आजकल जो टेलीविजन है, रेडियो है, सब पे ऐड देखते हैं कि कस्टमर है तो आपको ये कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हैं आपको बिल लेना है और उससे पहले आपको प्रोडक्ट के बारे में ये चीजें ध्यान रखनी है, इस प्रोडक्ट में ये वाली क्वालिटी आपको चेक करनी है. तो अब क्या हो गया है, कंज्यूमर कॉन्शियसनेस इंक्रीज हो गई है. इसके कारण अब कंज्यूमर्स को चीट करना बिजनेसेस के लिए क्या हो गया है, डिफिकल्ट हो गया है. तो डेवलपमेंट ऑफ एजुकेशन एंड मास मीडिया एंड इंक्रीजिंग कॉम्पिटिशन इन द मार्केट हैव मेड द कंज्यूमर कॉन्शियस ऑफ हिज राइट एंड पावर इन डिटरमाइनिंग मार्केट फोर्सेस. द प्रिंसिपल ऑफ कैवियट एम्प्टर or let the buyer aware has been substituted by the principle of customer is king. That means आज के जो business है उसमें customer को क्या माना गया है, king माना गया है. That means हमें customer के according products बनाने हैं. Business enterprises have started following customer oriented policies. Development of social standard for business. तो अब क्या हो गया, अब ऐसा नहीं कि बिजनेस है सिर्फ हम हमारे प्रोडक्ट बना रहे हैं, हमें सोसाइटी से कोई मतलब नहीं है. अब क्या हो गया है, आपको बिजनेसेस के अंदर कोई भी प्रोडक्ट बनाने हैं, सक्सेस बनाने हैं, तो आपको सोशल स्टैंडर्ड्स को भी फुलफिल करना पड़ेगा. ऐसा नहीं कि आप सोसाइटी से दूर रह के आपके बिजनेस को कंटिन्यू लॉन्ग रन तक कर पाएंगे, ऐसा नहीं है. तो बिजनेस आर नो लॉन्गर कंसिडर्ड मेनली मनी क्रेजी एंटिटीज which can be allowed to mint money at any cost and get away with any kind of business practices. New social standard considered economic activity of business enterprise as legitimate but with the condition that they must also serve social needs. No business can be done in isolation from society. It is the society that permit business to exist and grow. सोसाइटी जो बिजनेस को ग्रो करने की परमिशन कौन देती है, सोसाइटी जिसके लिए गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, जिस एनवायरनमेंट में वो बिजनेस डेवलप हो रहा है वो सोसाइटी परमिशन देती है. तो इट इज द सोसाइटी दैट परमिट बिजनेस टू एग्जिस्ट एंड ग्रो एंड इट इज ऑन द बेसिस ऑफ सोशल स्टैंडर्ड दैट बिजनेस फंक्शनिंग इज टू बी अल्टीमेटली जस्ट. इज इट क्लियर? नेक्स्ट है डेवलपमेंट ऑफ बिजनेस एजुकेशन. अब जैसे जैसे एजुकेशन का लेवल इंक्रीज हो रहा है तो बिजनेस एजुकेशन भी इंक्रीज हो रही है, और बिजनेस एजुकेशन इंक्रीज हो रही है. जैसे सपोज कीजिए आज ही आप स्टडी कर रहे हैं, क्लास 11th में है, तो आपको ये सिखाया जा रहा है कि आपको यदि बिजनेस को लॉन्ग टर्म में सर्वाइव करना है तो आपको सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को क्या करना पड़ेगा, बिजनेस में फुलफिल करना पड़ेगा. तो यहाँ पे यही चीज है कि डेवलपमेंट ऑफ बिजनेस एजुकेशन, जैसे जैसे बिजनेस एजुकेशन डेवलप हो रही है तो ये एक माइंड में सेट कर दिया जाता है. बिजनेस एजुकेशन में आपको सिखाया जाता है कि आपको क्या करना है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी फुलफिल करना है.
The development of business education with its rich content of social responsibility has made more and more people aware of the social purpose of business. Educated persons as consumers, investors, employees or owners have become more sensitive towards social issue than was the case earlier when such education was not available. Next, relationship between social interest and business interest. Business interest, business का main motto क्या होता है? Profit earning. और जो हम बात करें social interest क्या है? कि fulfillment the need of the society. तो इन दोनों का क्या देखें? हम देख तरीके से positive relation है. दोनों एक दूसरे के opposite नहीं है. यदि आपको business interest को fulfill करना है तो social interest को भी fulfill करना पड़ेगा. तो business enterprises have started realizing the fact that social interest and business interest are not contradictory. Instead, these are complementary to each other. The feeling that business can grow only through exploitation of society has given way to their belief that the long-term benefit of business lies in serving the society well. So, also a useful institution like business is recognized as an essential element of modern civilized society. Next, development of professional managerial class. हर बिजनेस में प्रोफेशनल्स होते हैं, मैनेजर लेवल पे होते हैं, सब पर्सन होते हैं, तो उन्हें पता है कि हाँ हमें क्या करनी है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करनी है. तो प्रोफेशनल मैनेजमेंट एजुकेशन इन यूनिवर्सिटीज एंड स्पेशलाइज्ड मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशन हैव क्रिएटेड ए सेपरेट क्लास ऑफ प्रोफेशनल मैनेजर्स. दैट मीन्स आजकल आप देखते होंगे जो बिजनेस ऑपरेट कर रहे हैं, किसी ने किसी यूनिवर्सिटी से डिग्री ली है, किसी ने किसी यूनिवर्सिटी से, तो उनका सिखाया जाता है, लर्न करते हैं वो लोग कि जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है हमें उनको फुलफिल करना है. तो हु हैव गोट एन ऑल टुगेदर डिफरेंट एटीट्यूड टू अ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एज कम्पेयर टू द अर्लियर क्लास ऑफ ओनर मैनेजर. Professional managers are more interested in satisfying a multiple city of interest group in society for running their enterprises successfully than merely following profit goals. So it is clear here, these are the points. यहाँ पे हम देख रहे हैं reality of social responsibility. Reality that means क्यों social responsibility fulfill करना business के लिए जरूरी है. तो first point हमने क्या देखा था, threat of public regulation. Second one is pressure of labor movement. Third one is impact of consumer consciousness. Fourth one is development of social standard for business. Next is development of business education. Sixth one is relationship between social interest and business interest. And the seventh one is development of professional and managerial classes. So these are the point that explain here that social responsibility, fulfillment of social responsibility is compulsory for our business. Next topic is kind of social responsibility. That means various type of social responsibilities has been fulfilled by business person. Social responsibility सिर्फ ऐसा नहीं कि कस्टमर को आना, अडल्ट्रेट गुड्स प्रोवाइड करना, बहुत टाइप की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है. तो यहाँ पे हम बेसिकली फोर टाइप की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में स्टडी करेंगे. सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस कैन ब्रॉडली बी डिवाइडेड इंटू फोर कैटेगरीज विच आर एज फॉलोज. इकोनॉमी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इकोनॉमी इज रिलेटेड टू मनी. तो यहाँ पे बोला गया है फर्स्ट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, इकोनॉमी रिस्पॉन्सिबिलिटी. दैट मीन्स कस्टमर्स को फेयर प्राइजेस पे गुड्स प्रोवाइड करना, और उसके अलावा बिना चीट किए प्रॉफिट अर्न करना, दैट इज इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी. किसकी है, बिजनेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है. तो ए बिजनेस एंटरप्राइज इज बेसिकली एन इकोनॉमिक एंटिटी एंड देयर फोर इट इज द प्राइमरी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज इकोनॉमिक. That means produce goods and services that society want and sell them at profit. There is a little discretion in performing this responsibility. So, jo first jo social responsibility hai business ki, wo kya hai? Good society ko goods provide karna, reasonable rates pe provide karna, aur saath mein profit earn karna. Ye ek business ki economic responsibility hai. Next responsibility kya hai? Legal responsibility. Legal means law. तो इसके अंदर ये सोसाइटी की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो बिजनेस रिस्पॉन्स
बिजनेस की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी लीगल की, जो ऑल लीगल फॉर्मेलिटीज है बिजनेस की वो टाइमली फुलफिल करना, ताकि बिजनेस में कोई इससे रिलेटेड प्रॉब्लम क्रिएट ना हो. तो एवरी बिजनेस हैज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ऑपरेट विद इन द लॉज ऑफ द लैंड. सिंस दीज लॉज आर मेड फॉर द गुड्स ऑफ द सोसाइटी, ए लॉ अबाइडिंग एंटरप्राइज इज ए सोशली रिस्पॉन्सिबल एंटरप्राइज एज वेल. थर्ड वन इज ए एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी, दैट मीन्स ये वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है जो कहीं लॉ में मैंशन नहीं है. आप चाहें तो फुलफिल करें, आप चाहें तो नहीं फुलफिल करें, बट दीज आर एथिकल, दैट मीन्स आपको ऐसा करना चाहिए. तो दिस इंक्लूड द बिहेवियर ऑफ द फर्म दैट इज एक्सपेक्टेड बाई सोसाइटी बट नॉट कॉडिफाइड इन लॉ. For example, respecting the religious sentiments and dignity of people while advertising for a product, there is an element of voluntary action in performing the responsibility. Is it clear? तो ethical responsibility को क्या बोला गया है, वो responsibilities है जो आपको voluntarily क्या करनी है, fulfill करना है. वो कोई force नहीं है आपके ऊपर कि आप fulfill करें ना करें, लेकिन यदि आपने उनको सही से fulfill नहीं किया है तो लोग हो सकता है उसके against हो जाएं. Is it clear? Next है discretionary responsibility. Discretionary responsibility that is purely voluntarily. इसको बोलेंगे हम discretionary responsibility को purely voluntary. इसमें आप करेंगे तो भी बेटर है, नहीं करेंगे तो भी कोई आपके लिए इन्फॉर्मेशन नहीं ले रहा है, लेकिन ये आपके लिए discretionary है. That means आप आपकी जो इनर फीलिंग है बिजनेस के जो बोले कि आपको ऐसा करना चाहिए, लेकिन ये प्योर वॉलेंट्री है. तो दिस रेफर्स टू द प्योरली वॉलेंट्री ऑब्लिगेशन दैट एन एंटरप्राइज अज्यूम्स फॉर इंस्टेंस प्रोवाइडिंग चैरिटेबल कॉन्ट्रीब्यूशन टू एजुकेशन इंस्टीट्यूशन. क्या है एग्जाम्पल? चैरिटेबल कॉन्ट्रीब्यूशन प्रोवाइड करना किसको? एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को. नहीं प्रोवाइड करोगे तो भी कोई बात नहीं, प्रोवाइड कर रहे हो तो भी अच्छी बात है. हेल्पिंग द अफेक्टेड पीपल ड्यूरिंग द फ्लड और अर्थक्वेक, यदि आप हेल्प कर रहे हैं इस टाइम पे तो धीरे धीरे क्या हो गया, आपकी जो बिजनेस, आप सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल कर रहे हैं तो आपके बिजनेस की गुडविल भी इंक्रीज होगी. इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कंपनी मैनेजमेंट टू सेफ गार्ड द कैपिटल इन्वेस्टमेंट बाई अवॉइडिंग स्पेकुलेटिव एक्टिविटी एंड अंडरटेकिंग ओनली हेल्दी बिजनेस वेंचर विच गिव गुड रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. इज इट क्लियर? सो स्टूडेंट, व्हाट वी हैव लर्न इन दिस चैप्टर, first thing that we learn is the definition of social responsibility. Next thing that we have learned is argument in favor of social responsibility. Next thing is argument against social responsibility. And then after we have learned about what are the reason to fulfill social responsibility. And the last topic that we have learned in this video is various kind of social responsibility, in which we have learned about various type of responsibility. It is economic responsibility, legal responsibility, ethical responsibility, and discretionary responsibility. So student, this video is over now here. You can prepare your notes, and if you have any doubt, you can ask in live stream classes. Is it clear? So this video is over now.